जब भी कोई बात करता है तारीख बहुत आगे जा रही है। मैंने कहा हमारे उनकार गुणों की वजह से जा रही है, जो दिन रात इसके लिए मेहनत करते हैं और जो भी सामने आता है उसको कहते हैं जालिम, सितमगर धरा हुनर आजमाए, तो तीर आजमा हम जिगर आजमाए। न सर झुका के जिए न मुंह छुपा के जिए, सितमगर की नजरों से नजरें मिला के जिए। 2 दिन अगर हम कम जिए तो इसमें हैरत क्या, हम उनके साथ थे जो शम्मा जला के आ गई हमको पिला गया।